मम्मी हाँ खाना खाने लगी? हाँ खाने लगे। तो क्या क्या है आज खाने में? पूरी भजिया सलाद मिर्चा। भुंजा हुआ मिर्चा। हाँ अच्छा, तो आज भी एकदम खाली खाली प्लेट लग रहा है लेकिन हाँ सावन में जब से। सावन तो इसी तरह होगा। ओके कोई ना। कैसा लग रहा है? ठीक लग रहा है। सही है। हाँ ओके खाइए, और सबको बोल भी दीजिए कि थोड़ा फॉलो हाँ, करें। फॉलो कीजिए आप लोग, नहीं करती हैं। बस लेडीज थोड़े हैं, जेंट्स भी सब्सक्राइबर सबको हाँ, किया सब करो कोई- आप लोग, हाँ ताकि अच्छे से मम्मी खाएं और फिर मन भी लगेगा खाने में, है ना? हाँ हाँ। फॉलो